हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल? होप यू एंड योर फैमिली मेंबर्स ऑल आर फाइन एट होम। माय नेम इज अनुराधा प्रधान, साइंस फैकल्टी, ग्रेट मिशन पब्लिक स्कूल, हिम्मतपुर ब्लॉक, रामनगर। सो इन द लास्ट क्लास वी हैव स्टडीड अबाउट द चैप्टर हीट एंड आई टोल्ड यू अबाउट द क्लिनिकल थर्मोमीटर। सो इन दैट ऑल्सो आई टोल्ड यू व्हाट इज द रेंज ऑफ क्लिनिकल थर्मोमीटर। ओके, सो again I told you what is the normal body temperature of a human being. So it is 37 degree Celsius in Celsius scale and 98.6 in Fahrenheit scale. Okay, so this is the normal human body temperature. So I told you that both the clinical thermometer contains Fahrenheit scale and Celsius scale. Okay, so in degree Celsius your body temperature is 37 degree Celsius and in Fahrenheit is 98.6 degree. Read further in the class. The range of laboratory thermometer is minus 10 degree Celsius to 110 degree Celsius. Okay, because liquids are in lab, when we are doing experiments with different types of liquids, so all the liquids have their different boiling point and melting point. Okay, that's why we are range, the laboratory thermometer is taken from minus 10 degree to 110 degree Celsius. Okay, so many different liquids are found. For example, water. Okay, you know what is the boiling point of water and melting point of ice? So I'll tell you in this class. Okay, so here different types of thermometers are used to measure different temperatures of the day. Okay, for example, you take consider a daytime. Okay, early morning, what is the temperature of early morning? That is the minimum temperature of the day. Okay, day starts, okay, after 12 o'clock means from the morning we can consider that. Okay, so early morning, what is the temperature? It is noted down. So it is the minimum temperature of the day. And during in the afternoon time, when the sun is very hot, that time again if we measure the temperature, you will get the highest temperature. Okay, so that is the maximum temperature of the day. So the thermometer used is called minimum and maximum thermometer. Okay, this is used to measure the temperature of a day. So minimum temperature we get early morning and maximum temperature we get at the daytime. Okay, now let us do some activity to find out how does the laboratory thermometer works. Okay, so already I told you the range of laboratory thermometer is minus 10 degree Celsius to 110 degree Celsius. Now take a container, mug, whatever you are having, and collect some tap water in it. Now dip the thermometer in water so that the bulb should be immersed in water. Okay, ये इसका जो थर्मोमीटर का बल्ब है वो क्या करना चाहिए, पानी में डिप हो जाना चाहिए. लेकिन कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए कि बल्ब जो है बॉटम कंटेनर के बॉटम में टच नहीं होना है और साइड से एट द साइड्स ऑफ द कंटेनर आल्सो इट शुड नॉट टच. जस्ट पानी में, जैसे कि उसका बल्ब पानी के अंदर जाए, बस हमें उतना ध्यान रखना है. देन होल्ड द थर्मोमीटर वर्टिकली. थर्मोमीटर को कैसे रखना है, वर्टिकली रखना है, सीधा रखना है. ठीक है, नाउ ऑब्जर्व द मूवमेंट ऑफ द थ्रेड. ओके, मर्क्यूरी थ्रेड, आपको मर्क्यूरी थ्रेड को ऑब्जर्व करना है. और जब तक वो थ्रेड स्टडी ना हो जाए, वो रीडिंग, अगर वो मर्क्यूरी रेज होता रहता है, बढ़ता रहता है, तो हमें वेट करना है, हमें एकदम से निकालना नहीं है. लेकिन हमने बॉडी टेम्परेचर जब चेक कर रहे थे तब क्या किया, हमने एक मिनट के बाद उसको निकाल दिया. लेकिन इसमें उसको निकालना नहीं है, क्या करना है, जब तक उसकी रीडिंग स्टॉप ना हो जाए तब तक उसको पानी में डालना है. नाउ नोट डाउन द रीडिंग. दिस इज द नॉर्मल वाटर टेम्परेचर. ओके, दिस इज द नॉर्मल वाटर टेम्परेचर. नाउ टेक सम हॉट वाटर. यू हैव डन इट विथ टैप वाटर, नाउ टेक सम हॉट वाटर. ओके, एंड डिप इट, dip the thermometer inside the hot water and again wait for some time till the thread of the thermometer becomes steady. जब तक वो thermometer की readings steady
स्टडी ना हो जाए, मर्कुरी जो बढ़ रहा है वो रुक ना जाए, तब तक हमें क्या करना है, इसको डिप करके रखना है। देन अगेन नोट डाउन द रीडिंग। आपने इसकी रीडिंग ले ली, अब क्या करना है, थर्मोमीटर को बाहर पानी से, हॉट वाटर से बाहर निकालना है। अगेन यू सी द रीडिंग, व्हाट विल यू सी, आपको क्या दिखाई देगा, मर्कुरी लेवल जो है वो फटाफट नीचे गिर रहा है। ओके, बट हमने जब क्लिनिकल थर्मोमीटर में उसको एक मिनट के बाद जब उनको उसको निकाला और रीडिंग ली, तो उस क्या है, इट बिकम स्टडी, वो रुका था, वो वापस नहीं गया, मर्कुरी वापस नहीं गया। लेकिन क्लिनिकल थर्मोमीटर में हम जब उसको पानी से बाहर निकालेंगे, थर्मोमीटर की जो रीडिंग है, मर्कुरी लेवल जो है वो फटाफट नीचे गिरता जाएगा। तो कैन यू टेल व्हाट इज द रीजन, क्लिनिकल थर्मोमीटर में रीडिंग जो है फटाफट नीचे नहीं गिरता और क्लिनिकल थर्मोमीटर में एकदम से नीचे गिर जाता है। दिस इज बिकॉज ऑफ द किंक। मैंने आपको किंक के बारे में बताया था, ए स्मॉल बेंडिंग नियर द बल्ब। सो क्लिनिकल थर्मोमीटर में आपको किंक मिलेगा, लेकिन लेबोरेटरी थर्मोमीटर में कोई भी किंक नहीं है। इसलिए क्या करेंगे, हम जो भी रीडिंग लेंगे उसको पानी के अंदर लेंगे, ठीक है, लिक्विड्स के अंदर लेंगे, उसको हम बाहर निकाल के रीडिंग नहीं लेंगे, उसको पानी में रखेंगे जब तक मर्कुरी रुक ना जाए, मर्कुरी लेवल जो बढ़ रहा है वो रुक ना जाए, तब तक हमें वेट करना है। जब मर्कुरी रुक जाए, मर्कुरी लेवल जो बढ़ रहा है वो रुक जाए, तब हम उनकी रीडिंग नोट कर देंगे। ओके, आर यू एबल टू अंडरस्टैंड? ओके स्टूडेंट्स, इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ डाउट, सो आई होप यू विल आस्क मी, ओके यू विल आस्क मी। देन आई टोल्ड यू दैट द मर्कुरी विच इज प्रेजेंट इन द थर्मोमीटर, मैंने मर्कुरी के बारे में बताया था, दैट मर्कुरी इज ए टॉक्सिक सब्सटेंस। नाउ व्हाट हैपेंस, अगर ये ब्रेक हो गया, तो मैंने बोला कि बॉडी में जब जाएगा इट इज हार्मफुल टू अवर हेल्थ। सो नाउ इट इज डिजिटल थर्मोमीटर्स आर अवेलेबल विच कंटेन्स नो मर्कुरी। तो आजकल क्या है, डिजिटल थर्मोमीटर्स आ रहे हैं जो कि जिसमें मर्कुरी लेवल नहीं है, तो सेफली हम उनको यूज कर सकते हैं। ओके, सो होप यू ऑल अंडरस्टूड द चैप्टर। एनी काइंड ऑफ डाउट्स प्लीज आस्क मी इन पर्सनल नंबर और इन योर क्लास ग्रुप। थैंक यू एंड हैव ए नाइस डे।